हे भगवान, दिन भर की भागदौड़ में मैं तो गैस बुकिंग कराना ही भूल गई और घर के दोनों सिलेंडर भी खाली है। काश कोई ऐसा होता जो मुझे गैस बुकिंग की याद दिलाता। बहू, हाजिर है आपके लिए स्वामिनी मार्केटिंग का स्वामिनी गैस टॉकिंग अलार्म सिस्टम। भारत में पहली बार। अब ना होगी किचन की गैस समाप्त, ना होगी परेशानी। थैंक यू स्वामिनी मार्केटिंग और मेरे प्यारे ससुर जी। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए www.swaminimarketing.com या कस्टमर केयर को कॉल कीजिए 7517666525 7249666525। अच्छा है, हम एक दूसरे के पड़ोसी हैं। हाँ, हमारा गैस अचानक खत्म हो जाता है तो हम ही तो एक दूसरे के काम आते हैं। हाँ, काश कोई ऐसा साधन होता जो हमें हमारी गैस बुकिंग की याद दिलाता। हाँ, आपके लिए एक खुशखबरी लाई हूँ। स्वामिनी मार्केटिंग का स्वामिनी गैस टॉकिंग अलार्म सिस्टम आया है, जो भारत के बाजार में एक नया, यूनिक और कॉपीराइट प्रोडक्ट है, जो गैस बुकिंग की याद दिलाएगा। ना होगा किचन का गैस समाप्त, ना होगी परेशानी। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए www.swaminimarketing.com या कस्टमर केयर को कॉल कीजिए 7517666525 7249666525।